ऑप्टिक्स कम्प्युटरद्वारे डोळे तपासून परिश्रम बिल्डिंग गॅलेक्सी फोटो स्टुडिओ शेजारी नवीन पोसरी रोड मोहमाडा रसायनिक आंतरराष्ट्रीय बजरंग दलाकडून श्रावणी सोमवार निमित्त कावड यात्रा जल्लोषात शिवशंकराच्या घोषणांनी परिसर दुमदुमला अखिल आर्यवत संघ आंतरराष्ट्रीय बजरंग दल अंतर्गत शिव कावड यात्रा समितीच्या वतीने दरवर्षी पहिल्या श्रावणी सोमवार निमित्त भगवान शिवशंकराच्या कावड यात्रेचे आयोजन करण्यात येते यावर्षी रायगड विभागाकडून खालापूर रसायनी व पनवेल विधानसभा यांच्याकडून सोमवार दिनांक अठ्ठावीस जुलै रोजी सकाळी आठ वाजता खांदेश्वर शिवमंदिर ते गाढेश्वर शिवमंदिर असे पंधरा किलोमीटर पायी शिवकावड यात्रेचे आयोजन करण्यात आले होते यात्रेचा शुभारंभ तपस्वी श्री एक हजार आठ आचार्य महामंडलेश्वर योगी सिद्धनाथ आघोरी यांच्या हस्ते श्रीफळ वाढवून शंखनाथ व वा डमरू वाजवून शिवकावड यात्रेला प्रारंभ करण्यात आला या यात्रेला आमदार प्रशांत ठाकूर मान्यवर म्हणून उपस्थित होते त्यांनी आचार्य महामंडलेश्वर योगी सिद्धनाथ आघोर यांचे आशीर्वाद घेऊन कावड यात्रेत सामील झाले या यात्रेत शेकडो शिव भक्तांनी खांद्यावर कावड घेतली होती तर सर्वांनीच भगवे वस्त्र परिधान केले होते यावेळी भगवान शिवाचा जयघोष करत बम बम भोले हर हर महादेवच्या घोषणा परिसर जनान निघाला दुपारी चार वाजता शिवकावड यात्रा गाडेश्वर शिव मंदिर येथे पोहोचताच शिवभक्तांनी भगवान शिवाचा जयघोष केला या शिवकावड यात्रेत आंतरराष्ट्रीय बजरंग दलाचे राष्ट्रीय अध्यक्ष दिनेश पाटील बजरंग दलाचे महामंत्री व शिवकावड यात्रेचे संस्थापक अध्यक्ष सचिन खोळे आंतरराष्ट्रीय बजरंग दलाचे मावळ लोकसभा प्रसिद्धी प्रमुख राकेश खराडे महामंत्री रायगड जिल्हा वैभव काशिळीकर जिल्हाध्यक्ष नामदेव भोयर गोरक्षा अध्यक्ष मलेश गुडसे दलाचे उरण विधानसभा अध्यक्ष जनार्दन मालुसरे खालापूर तालुका अध्यक्ष प्रशांत तांबोळे मातृशक्ती परिषदेचे जिल्हा कोषाध्यक्ष भक्तीदाय भावल मातृशक्ती परिषदेच्या पनवेल तालुका अध्यक्ष उषा गुप्ता चंद्रकांत पाटील यांच्यासह आंतरराष्ट्रीय बजरंग दलाचे पदाधिकारी व शेकडो सदस्य शिव कावड यात्रेत सामील झाले होते प्रभात लाइव राकेश खराडे। है शिव कांवड़ी यात्रा और जैसा कि अभी आप देख रहे हैं देश में चल रहा है अपने भारत को हिंदू राष्ट्र घोषित करना है तो यही मनोकामना लेके सभी बजरंगी और सभी सनातनी महादेव से प्रार्थना करके कि भारत हिंदू राष्ट्र घोषित हो इस कामना से कांवड़ यात्रा निकाली जा रही है और सनातन धर्म विश्व विजय बने वर्ष आठ वर्षापूर्वी आपल्या मनात एक संकल्प आला की जसं अयोध्येच्या राम जन्मभूमीच्या आंदोलनामध्ये आपल्याला रामभक्ती देशामध्ये जागृत करावी लागली जा त्यातून कारसेवक निर्माण झाले येणाऱ्या संभव्य काळामध्ये ज्ञानव्यापीवर भव्य काशी विश्वेश्वराचं मंदिर बनवण्यासाठी अशा प्रकारे जर कारसेवा करावी लागली तर त्यावेळी युवा शक्ती हिंदू समाज तिथे कसा उभा करता येईल या दृष्टिकोनातून आपण गेल्या आठ वर्षापूर्वी या कावड यात्रेची संकल्पना मनात आली आणि आपण सुरुवात केली बघता कावड कावडयात्रेने भव्य स्वरूप केलेलं आहे निर्माण आणि येणाऱ्या काळामध्ये हीच कावड कावडयात्रेतून तयार झालेले काळसेवक हे काशी विश्वनाथ मंदिर मुक्तीच्या आंदोलनामध्ये असते आणि आम आमचा संकल्पच आहे की ज्या धर्तीवर आपण अयोध्या मुक्त केलेले त्याच धर्तीवर काशी विश्वनाथ आणि श्रीकृष्ण जन्मभूमी हे दोन्ही मुक्त करायचे आहेत आपल्याला आणि त्यासाठीही सुरुवात जी भव्य कावडयात्रा आज पनवेल पनवेल शहर में होने जा रही है खंदेश्वर शिव मंदिर से गाढ़ेश्वर शिव मंदिर तक 20 किलोमीटर की कांवर यात्रा रहेगी हमारे कोकण प्रांत के महामंत्री सचिन फुले जी ने इस कांवर यात्रा का आयोजन किया है और विशेष करके हमारे कांवर यात्रा में मध्य प्रदेश से श्री अगो सिद्धेश्वर जी महाराज आज हमारे मुंबई में पधारे हैं मैं उनका कोकमण प्रांत के ओर से मुंबई के ओर से महाराष्ट्र की ओर से हार्दिक स्वागत करता हूँ विशेष करके देश भर में कांवर यात्रा का आयोजन भव्य रूप से श्रावण माह में होता ही है लेकिन ये कावर मार यात्रा का विशेष महत्व है जिस तरह से सचिन जी ने बताया कि प्रभु रामचंद्र का मंदिर हमने मुक्त किया है सारे 400 साल की लड़ाई लड़ने के बाद ही हमें प्रभु रामचंद्र का मंदिर मिला है अभी हमें काशी विश्वनाथ की लड़ाई लड़नी है हमारे बाबा को मुक्त करना है सारे चार साढ़े छह फुट का शिवलिंग वजू खाने से बाहर आने के बाद भी हमारा सुप्रीम कोर्ट हमसे पुरावे मांगने लगा है हिंदुस्तान में रहने के बाद भी हिंदुओं के मंदिर मुक्त करने के लिए हमें देश भर में आंदोलन करने पड़ रहे इसके ज्यादा शर्म वाली बात हमारे हिंदुओं को कोई भी नहीं है जिस तरह से हमारा श्री कृष्ण का जन्म मथुरा में हुआ है कारावास में वहां पर ईदगाह मदद करी है लेकिन वहां भी, भी हमें श्री कृष्ण का भव्य मंदिर निर्माण करने के लिए आंदोलन करने पड़ रहे आज की कावर यात्रा का महत्व इस तरह से है हम संकल्प लेने वाले हैं कि जल्द से जल्द हमारा केंद्र सरकार कानून बनाए और 91 वन जो धारा है वो तो मुक्त करे क्योंकि ये देश हिंदुओं का है इस देश में रहने वाला हर एक व्यक्ति हिंदू है लेकिन हमारे मंदिरों को मुक्त करने के लिए सरकार कोई भी आए सरकार आती है सरकार बनती है लेकिन वोट की राजनीति की वजह से हमारा ४५० साल देरी के बाद ही हमारा प्रभु रामचंद्र का मंदिर भव्य बना है किसी पार्टी ने नहीं, नहीं बनाया है सुप्रीम कोर्ट ने जजमेंट दिया है ये भूमि राम की है यहाँ दशरथ पैदा हुए थे कोई पार्टी इसका श्रेय ना ले अगर पार्टी को ही मंदिर बनाना था तो 10 साल रहा किस लिए देखी अगर संसद में कानून बना के मंदिर बन सकता था लेकिन कोर्ट कोर्ट ने जजमेंट दिया प्रभु रामचंद्र को कटघरे में खड़ा रहना पड़ा और ऐसा एक ही देश है जहाँ पर स्वयं प्रभु ने कटगर में खड़ा रह के गवाही दी है कि यहाँ मैं पैदा हुआ हूँ यह हमारा देश का दुर्भाग्य है 110 करोड़ हिंदुओं का देश है लेकिन 110 करोड़ में से हिंदू हम एकजुट नहीं है अगर एक करोड़ हिंदू उतर जाएंगे तो काशी में न्यान वापी मस्जिद जो है वो तो जमीन दस्त करके वहां पर श्रृंगार गौरी का भव्य मंदिर का निर्माण होता है इसीलिए इस कावड़ यात्रा का आयोजन है और हम मैं सभी पनवल के निवासी को शुभकामना देता हूँ कि सचिन फुले जी ने जो आठ साल से यात्रा का नियोजन किया पहले पचास की संख्या थी आज पांच हजार की संख्या इनके नेतृत्व में निकली है और पहले सिर्फ महाराष्ट्र